क्या मतलब पसंद नहीं था मैं? तुम्हें अब ऐसा क्यों लगता है तुम्हारे लायक नहीं था मैं? वक्त बदला तो रंग बदल लिया। कुछ वक्त पहले तो तुम्हारे लिए बहुत खास था मैं। जान देने वाली जान लेने की बात कर रही है। मुझे कभी अकेला ना छोड़ने वाली आज मेरा साथ छोड़ रही है। बात रही पसंद की तो देखो तो ज़रा कौन मुझे नापसंद कर रही है।